नमस्कार, डीवी न्यूज में आपका स्वागत है। कफ सिरप के सैंपल को केंद्र सरकार ने जांच के लिए भेज दिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने ट्वीट किया। जी हां, मनसुख मांडविया द्वारा ट्वीट किया गया कि भारतीय कंपनी मैरियन बायोटेक नोएडा उत्तर प्रदेश द्वारा बनाई गई दूषित खांसी की दवाई के संबंध में उज्बेकिस्तान से रिपोर्ट के संबंध में जारी की गई रिपोर्ट 27 दिसंबर से उज्बेकिस्तान के राष्ट्रीय दवा नियामक के नियमित संपर्क में है। सूचना मिलते ही यूपी ड्रग कंट्रोल और CDSCO की टीम ने मैरियन बायोटेक की नोएडा फैसिलिटी का संयुक्त निरीक्षण किया। निरीक्षण प्रतिवेदन के आधार पर आगे की कार्यवाही उचित होगी। निर्माण परिसर से कफ सिरप के नमूने लेकर परीक्षण के लिए क्षेत्रीय औषधि परीक्षण प्रयोगशाला चंडीगढ़ भेज दिए गए हैं। और भी खास खबरें जानने के लिए जुड़े रहें डीवी न्यूज में।